सब लोग वेलकम बैक टू आवर वीडियो। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग चलाने वाले हैं कि कार चलाने वाले हैं आरसी कार। हम लोग चलाने वाले एक आरसी कार जो कि है ये वाली। भाई साहब कितनी मस्त है यार ये भाई मेरी बहुत फेवरेट है। तो ये नीचे से ऑन होती है, चार्जर भी है इसका चार्जर। और देखो भाई यहाँ पे पानी डालो है ना, और जियो एक बार रिमोट। अरे भाई दूसरी जगह का दिखा रहा हूँ। यहाँ पे पानी डालो खोल के है ना इसके अंदर, और फिर क्या नाम से बंद करता हूँ, और फिर यहाँ से जो है अपना धुआं निकलेगा। और रुक जा, चिल्लू करने दे। तो भाई अभी चिल्लू करते हैं, चिल्लू है ना तो अभी तो भाई अभी देखना ये, अभी ये वाला बटन दबाऊंगा तो क्या होगा भाई। देखो स्मोक आ रही है ना। अभी यहाँ पे क्लियर नहीं दिख रही होगी तो अंदर लेके जाकर दिखाता हूँ भाई आपको। जल्दी चलो भाई, ये देखो ओ भाई साहब ये नेक्स्ट लेवल है। अब मैं तुमको दिखाता हूँ एक बार, पकड़ियो कन्नी। अरे यार उंगली का कुल आ रहा है, पानी की तरह है यार, पानी की तरह है। अब देखो भाई मैं तुमको ये बताता हूँ, अगर ऐसे करोगे तो देखो, अगर यार ये मोटा परेशान कर रहा है, अभी चला लेना बाद में। तो भाई अगर देखो ये करोगे तो इधर की तरफ मुड़ेगी, ऐसे घुमाओगे तो इधर की तरफ मुड़ेगी, और अगर ये जो है ना इसको अगर पीछे करोगे तो आगे जाएगी, आगे करोगे तो पीछे आएगी। तो भाई अगर आप कभी पहले अगर आप ये लो ना तो क्या नाम से इस ये मैंने बता दिया तो ये हो जाएगी आपको पता चल जाएगा। तो आप पकड़ियो भाई एक बार कैमरा। अब थोड़ी ये करते हैं, इसको दिखाने से ड्राइव में करूँगा यार, मुझे चलानी है। मैं सिर्फ गाड़ी की तरफ ही बना रहा हूँ। साला तू वीडियो पे रिकॉर्ड कर रहा है मेरे को ही। मुझे भी चलानी है। अरे यार मत कर यार, मैं वही पूरा गाड़ी पे फोकस कर रहा हूँ। लेकिन मुझको कोई ऐसा टाइकून बता जिसमें तेरा बहुत ज्यादा बिल्ड है। गान भी इसका एक टाइकून बताओ ना जिसमें बहुत ज्यादा बिल्ड है लक्की का, आपसे भी ज्यादा। कोई ऐसे एक टाइकून बताओ ना। अरे यार तू वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है, क्या कर रहा है? मैं वीडियो रिकॉर्ड चलो भाई अब करने की बारी, ये जाफर लक्की की बारी। भाई देखो, अबे बैक ले, बैक ले, बैक। हाँ भाई जा। अरे टोपी मटक गई भाई। चलो भाई फाइनली आ गई। पीछे पता नहीं कैसे होती है, पीछे कर थोड़ा। अरे पीछे करूँ क्या? आइला तेरे को ड्राइविंग तो आई है नहीं। लो पीछे, ये आगे। भाई चलाइए एक बार, चला क्या? भाई अभी तो 2 व्हील ड्राइवर है, सोच अगर 4 व्हील ड्राइव होती तो और खतरनाक। भाई ये देखो, एक सस्पेंस, एक 2 और 3 4 सस्पेंशन भाई, ये नेक्स्ट लेवल है। हाँ जंप करवाओ भाई, तो ये चीज़ तो मैं करूँगा। क्यों यार? अरे दिए ना भाई, फ्यूल टैंक तो ना खुल जाए इसका। अबे रुक जा, थोड़ा बहुत धीरे जंप करवा पहले, ऊपर जंप करवानी है। नहीं भाई ऐसे कैसे होता है? तुम कुछ भी चैलेंज दे देते हो अंडरस्टैंड भाई। अब देखना मैं होती नहीं, मैं कर जाऊँ भाई। जो मैंने आपको पहले गाड़ी दिखाई थी 2000 की थी, और ये वाली बस 1500 की है। तो यहाँ पे बताऊँ क्या हुआ, यहाँ पे इसमें बहुत ज़्यादा फीचर है भाई। अब मत कर भाई, पता है 1500 रुपये ले लूँगा तेरे से। नीचे रख, लक्की तू चलाएगा?
भाई मोटा बोल रहे हैं, मैं चलाऊंगा। टैब बंद कर। तो लक्की चलाएगा। ले भाई, चला भाई। सानवी लक्की को कुछ नहीं बताना, लक्की को कितना दिखते हैं पता है ना? अरे ऐसे नहीं करते, ऐसे नहीं करते। देख, रुक जा, कहीं कैमरा पकड़ियो। एक ढंग से पकड़ना। अबे उंगली का को दिखा रहा है भाई तू। देख, ऐसे ऐसे करेगा तो पीछे, ऐसे करेगा तो आगे, ऐसे करेगा तो पीछे, ऐसे ऐसे करते हैं, ऐसे पूरा हैंडल पीछे आगे लेना। ऐसे नहीं करते, कर रहा है। आगे कर तो पीछे होती है भाई। भाई रहने दे भाई। अरे तू का भाई, हमको रिकॉर्ड कर रहा, गाड़ी को रिकॉर्ड कर रही है भाई। गाड़ी की वीडियो बननी है भाई यहाँ पे। और जब जाए यहाँ पे ट्रक, इसको ऊपर चढ़ाएंगे इसको। मैं चढ़ाऊंगा ये चल सब ऊपर। हैं भाई, तो ऐसा नहीं कर रही। ये कैसे नहीं कर रही, इसका से तो हमने वो गाड़ी कर ली थी। चल अब फुल स्पीड में भगा के लाएंगे। पूरा सेंसर गया। वाइब्रेशन देखो भाई, वाइब्रेशन दिखाओ अंदर। अब भाई एक चक्का उठा भाई, बहुत खतरनाक उठा। अब जब इससे ऊपर करने का करे क्या? हाँ। ये तो हो जाएगा भाई, ये तो आराम से लेंगे। रुक जा। अब देखो वहाँ पे रख दी, यहाँ पे ऊपर ढलाना है, यहाँ पे आएगी। ओ भाई बस थोड़ा और, लगा। अरे भाई यार, हो ही नहीं रही, रुको। अब यहाँ पे रख। अबे अभी मत कर रेस। हाँ अब कर। ओ भाई निकल गई। देखो यहाँ पे इतनी ढलान थी, इतनी नीचे है ना, एक उंगली जितनी। तो फिर सुबह से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय बाय। वो यार